आज मेरे पास एक एयर कूलर रिपेयर होने के लिए आया था, जिसमें मसला ये था कि एक तो जहाँ पे इसके टायर लगे हुए वहां से ये पानी लीक करता था। दूसरा इसमें मसला ये था कि इसकी मोटर नहीं चलती थी, इसकी स्टार्टिंग ब्रेक हो गई थी। तो मोटर फिक्स करने का तरीका मैंने आपको बता दिया, आप आईडी विजिट करके भी देख सकते हैं, दूसरा मैं मेंशन भी कर दूंगा। और इसमें लीकेज क्यों आती है और इसको हम कैसे फिक्स कर सकते हैं, इस वीडियो में समझ लेते हैं। तो दोस्तों, इसकी मोटर में मसला यह था कि इसकी स्टार्टिंग ब्रेक हो गई थी, वो हमने जो है इसमें डाल दिया। तो इसी तरीके से आप देख सकते हैं, अब हम रूम कूलर को उल्टा कर लेंगे और इसके जहाँ पे टायर लगे हुए ये टायर हम खोल लेंगे। अब इसके टायरों की आप देख सकते हैं काफी ज्यादा बुरी हालत है, यानी कि पेजों के सर भी नहीं है, इसलिए हम ग्राइंडर का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे इसको कट वगैरह लगा के इसके पेज वगैरह खोलें। तो दोस्तों, अभी हमने इसके जो चारों टायर खोल लेने हैं। इसके अंदर 4 टायर लगे हुए हैं, इसके चारों टायर हम खोल लेंगे। इसकी वजह ये होती है खराब होने की कि जब ये टायर जो है जाम हो जाते हैं, यानी कि रोटेशन अपनी बंद कर देते हैं, तो इसी वजह से दोस्तों इनमें मसला ये आता है कि ये रोटेट नहीं होते हैं, तो फिर वहां से जो अंदर हो जाता है प्लास्टिक उसका क्रैक हो जाता है। तो सारे पेज हमने खोल लिए हैं, बड़ी मुश्किल से ये पेज इसके ग्राइंडर का टक लगा के हमने खोले। अब यहाँ पे सबसे पहले इसकी सफाई कर लेते हैं। यहाँ पे जो है तारों वाले ब्रश की मदद से अच्छे तरीके से इसको साफ। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कितनी यहाँ पे बुरी हालत हुई है।